raincoat. Rain wear, rainy season wear for you. So really good initiative this. I've seen it few years back when the fuel got expensive. A man of the match used to get a trophy and 1 liter petrol. Now this is another good advancement made by the Bhumika 11 Kanka. Man of the match will be getting a trophy as well as a raincoat. So Punaji along with Pritham in the middle as the opening partners of Team Bosses Nora. With the ball it will be Sai. Team winning the toss and deciding to bowl first. The Kenir boys Morjim inviting the Team Bosses Nora to bat. Outside edge, and we'll get the mark with that single. Nicely tucked away, straight to the field, a chance of run out, not quite. Single taken, score moves on to two officials in this particular game. Vaman Mayekar along with him is Shushar and Dabulkar. Both very experienced umpires, and the third umpire is Rajesh Signapurkar. All these three very experienced umpires. All the scoring has been done by Karthik Nirlikar. Again, good delivery, foolish in length. You know, the dot ball. In fact, the first dot ball in this innings. Nicely played down the ground. Down to Arjun will just be a single. So far has been a pretty good over this. Pretty good start by the Kenir boys Morjim. 3 runs already of this over. This is the power play over where 2 fielders allowed out of the 30-yard circle. Nicely bowled. Good delivery. Excellent bowling. Dot delivery. Now farted appeal. Umpire unmoved. And rightly so. Very good decision by the umpire. It was just bat hitting the turf. Nothing else. Lot of gap between the bat and ball. Daylight, you can say. Complete daylight. Nicely played in the air and gone. Looking for the reverse. Straight to the man at covers. And the first casualty of Team Boss Asnora. It's 3-1. He'll be at the non-striking, and after completion of the one over, it's 3-1. Nicely worked by Punaji. And we'll be just getting a single. Very good return by Rajesh Yeshi. Man of the match of the previous game, batted really well. Score moves on to 4.
Full toss delivery in the air. Chance fielder underneath. Takes that catch. Rajesh Yeshi again. Takes that catch. Another gone begging. It's 4 for 2. In some sort of trouble. New Manon is Vivek. In the air and on the bounce, and that's gone for 4. No chance for that fielder. Welcome run. With that boundary. Score moves on to 8. 8 for 2, second over in progress. 5 overs game this. First over done and dusted. It was a pretty good over in the context of the game by Dattaraj. Just giving 3 runs and picking up a wicket of Pritham. Down the ground, and it will just trickle into the boundary for 4. Another boundary. 2 boundaries in succession. Score moves on to 12 with that boundary. Played straight to the man. Chance of run out. Direct hit. No. Not quite collecting it cleanly. Single taken. Score moves on to 13 with that single. Brings Punaji Kalangutkar on strike. As in fired in this game as of yet. Punaji Kalangutkar. Very quick off the blocks usually. Premier all-rounders. Premier batsman when it comes to batting in tennis ball cricket. All-round Goa. Nicely played over covers. A lot of work for that fielder. And that fielder will just escort that ball to the boundary and just bring it back.
It's good delivery. Looking for the reverse. Missed it completely. After that boundary, score went towards 22. Again, over the extra cover. And will be more runs. That's Punaji Kalangutkar doing some Punaji. Full toss delivery. Will be kicking himself that he missed out on that. But will just pick up a single. Hitting the toe into the bat. Score moves on to 27 with that single. It's a dot delivery to end the over after completion of 3. It's 27. 27 for 2 after completion of. In the air, chance, fielder getting underneath, Arjun underneath, and takes it easily. That's a big scalp in the context of the game. That's a big wicket.
with those couple. That one, no proper timing, in fact hitting the body will just be leg by. Signal given, score moves on to 36, fourth over in progress, one more to go after this. Still no sign of Vishan Asnodkar has been promised that he'll be awarded ₹500 if he hits a maximum. Every single maximum will be awarded ₹500, and the count will just increase by the time he hits the maximums. Still in the batting jets. Meanwhile, it is Vivek and Rohan Sargaonkar in the middle. Kunal from the far end. Swing. Straight to the field, a chance of a run out. What a throw that is from Dattaraj. Just a single. Score moves on to 38. 37, in fact. 37. Nicely played. Down to deep backward square. Bit of fumble that's gone through. And good mopping up by Rajasheshi. Couple of runs to Rohan. Score moves on to 39. After completion of four, it's 39. 39 for three after four overs. That's big. And that's gone all the way for six. Half a dozen runs. Score moves on to 45. This time again, full. This time squirted away. Down to covers, Rajasheshi in pursuit. And a couple of runs, no. Gone. It's 46. Down the ground. Down to Sai.
will just be a single. Score moves out to 47. Santosh gets off the mark with a single. Rohan Salgaonkar on strike. Can he go big? As he usually does in the back end of the innings. Last three deliveries left in this innings. That's big. That's massive. A maximum. Again, trying to replicate the same hit. This time very well fielded by Rajesh Yeshi. And will he be coming back for the second one? His partner Santosh, though, will have to sacrifice his wicket. And we have to head back in the pavilion. Score moves on to 54. Final delivery. Bye-bye. New Manon is Vivek. In fact, Vishant. He'll be at the non-striking end. One delivery to be bowled. Again, no proper timing. We'll be coming back for the second one. Yes, and we'll definitely make it. And he'll be run out at the non-striking end. So 56 has been posted. 56 for the loss of 5 wickets by team bosses Nora. 57 will be the target for Kenir Boys Morjim to win this quarter final and move into the next round, that is the semi final.
टोटल मैच को जीतने के लिए 57 का टारगेट है। और ओपनिंग जोड़ी मैदान पर साई और साई के साथ अर्जुन। पावर प्ले का पहला ओवर और पावर प्ले का पहला ओवर गेंदबाजी के लिए दिखाई देते हुए रोहन साळगावकर। इस मैच के बाद मैच होगा वो होगा श्रीदेव बोडगेश्वर गिरिम और मेंशन बॉयज हंजुना, इन दो टीमों के बीच में आने वाला अगला मैच होगा। दोनों टीम कैप्टन नोट कीजिए आपके लिए जानकारी। तो खेल की शुरुआत अंपायर का इशारा 57 का टारगेट 57 रोहन साळगावकर बॉलिंग मार्ग पर। और ड्राइव किया गेंद को कवर पर फील्डर, अच्छी फील्डिंग रन की संभावना को समाप्त कर दिया। स्ट्राइक पर साई, नॉन स्ट्राइक रेंज पर अर्जुन। फुल टॉस स्विफ्ट किया इस बार स्क्वायर लेग बाउंड्री पर और जब तक डीप स्क्वायर लेग पर फील्डर गेंद को उठाते फील्ड करते थ्रो करते विकेट के पर के हाथों में दो रन पूरे किए दोनों बल्लेबाजों ने। दो रन के साथ खेंडिर बॉयज मोरजिम क्रिकेट टीम ने अपने रनों का खाता शुरू किया। फुल टॉस गेंद थी लेकिन उतना फायदा नहीं उठा पाए स्ट्राइक पर साई। फुलर लेन की गेंद, अच्छी गेंद, गेंद निकली विकेट के पर, पुना जी कलंग उठ करके हाथों में, कोई रन नहीं कोई नुकसान नहीं। पांच ओवर का मैच है, 57 का टारगेट है टोटल मैच को जीतने के लिए। और पहला ओवर रोहन साळगावकर राइट आर्म ओवर द विकेट, शॉर्ट आर्म पुल ऑन साइड पर और शॉर्ट मिड विकेट पर फील्डर गेंद को फील्ड करते एक रन आराम के साथ पूरा किया दोनों बल्लेबाजों ने। तीन पर पहुंचा टोटल स्कोर, साई बल्लेबाजी कर रहे तीन पर और अब अर्जुन स्ट्राइक पर सामना करेंगे आने वाली अगली गेंद का। इस बार फाइन लेग पर बहुत ही स्क्वायर लेग बाउंड्री पर लेकिन शानदार फील्डिंग और एक रन पूरा क्या दूसरे के लिए पलटे दोनों बल्लेबाज, दो रन पूरे होते हुए स्कोर के खाते में। तो आगमन हो चुका है श्रीदेव बोडगेश्वर गिरिम क्रिकेट टीम के कैप्टन का आगमन हो चुका है, स्वागत है कमेंट्री बॉक्स में से। आइए प्लीज मेंशन बॉयज अंजुना क्रिकेट टीम कैप्टन कमेंट्री बॉक्स से संपर्क कीजिए। एक लोअर फुल टॉस लेकिन तेज गेंद थी, कोई फायदा नहीं मिला अपने फॉलो थ्रू में गेंद को फील्ड करते। पावर प्ले का पहला ओवर समाप्त हुआ और पहले ओवर की समाप्ति के बाद टोटल स्कोर 5 रन, टारगेट है टोटल मैच को जीतने के लिए 5 ओवर में 57 यानी 57 रनों का टारगेट है टोटल मैच को जीतने के लिए। पहला विकेट चला गया साई आउट और वापस पहले विकेट के रूप में और साई के आउट होने के बाद न्यू बैटर मैदान पर केदार। 57 का टारगेट है, गेंदबाज में परिवर्तन समाप्त होने के बाद फील्डिंग में भी बदलाव हो चुका है मैदान पर टीम बॉयज असलोड़ा क्रिकेट टीम की ओर से। और साई के आउट होने के बाद केदार बल्लेबाजी के लिए, अर्जुन का साथ देने के लिए अपने बॉलिंग मार्ग पर पुना जी का लंग उठकर अगली गेंद लेकर तैयार और स्कोर वहीं पर रुका हुआ स्कोर बोर्ड एक विकेट के नुकसान पर। स्लोअर वन ऑफ स्टंप पर एक अच्छी लाइन पर पुनाजी कलंगुटकर
डॉट गेंद, बाकी का काम पूरा किया विकेट कीपर ने, कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। और इनसाइड आउट, एक लाजवाब शॉट, एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री पर और गेंद चली गई कवर पॉइंट बाउंड्री पर, चार रन के लिए गेंद। स्कोर पहुंचा 9 रन पर 1 विकेट के नुकसान पर। बहुत ही बेहतरीन इस बार स्क्वायर कट किया बैक पॉइंट पर, एक रन पूरा किया दूसरे के लिए निकले, गेंद थोड़ी सी वहां पर धीमी हो गई और जब तक गेंद को फील्ड करते तब तक 2 रन पूरे होते हुए। अच्छा शॉट ऑफसाइड पर कवर पॉइंट पर, इससे पहले एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री पर जो चौका निकला था, अब मिले 2 रन स्कोर में। ऑन साइड पर मिड विकेट पर, डीप मिड विकेट पर गेंद चली गई सीमा रेखा से बाहर, सिक्स। पॉइंट पर फील्डर गेंद को उठाते फील्ड करते, लेकिन तब तक बहुत अच्छा तालमेल दोनों बल्लेबाजों के बीच में, एक विकेट। आज 2 बैटर है, एक केदार और केदार के साथ अर्जुन। तीसरे ओवर की शुरुआत नामदेव बाणावलीकर अपने बॉलिंग मार्ग पर। दूर दूर जमाई गई फील्ड, ऑन साइड पर एक डीप स्क्वायर लेग, एक डीप मिड विकेट, एक वाइडेस्ट लॉन्ग ऑन, ऑफ साइड पर एक लॉन्ग अप, एक डीप एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री पर फील्डर ऑफ साइड पर, ऑन साइड पर अच्छा शॉट। ओ गेंद ने थोड़ा सा काटा बदला, इधर उधर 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 हो रही है, लेकिन रोहन सालगांवकर बहुत ही अच्छे पूर्वानुमान के साथ गेंद को कलेक्ट करते, गेंद को थ्रो करते, तब तक एक सिंगल बन गया स्कोर में और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ा 20 लॉस ऑफ 1 विकेट 20 पर पहुंचा 1 विकेट पर। थर्ड ओवर इन प्रोग्रेस। सुंदर शॉट, बहुत ही लाजवाब स्क्वैट कट के स्कूप सरते के साथ कवर पॉइंट बाउंड्री पर। ओहो शायद थोड़ा सा, चलिए जरा पानी की बोतल लेकर जल्दी चलिए, एक्स्ट्रा प्लेयर।
स्कोर आगे बढ़ा टोटल 24 24 पर एक विकेट के नुकसान पर। एक छोटा सा बीच में पानी ब्रेक, थोड़ा सा सिद्ध वेरनेकर फील्डिंग के साथ गिर पड़े थे मैदान पर, लेकिन अपने आप को ठीक ठाक बिल्कुल बता रहे हैं। और नामदेव बाणावलीकर एक बार फिर से अपने बॉलिंग मार्ग पर अगली गेंद लेकर। ऑन साइड पर फाइन लेग पर देखना होगा, एक रन दूसरा रन तो बनेगा डीप फाइन लेग पर, लगभग बाउंड्री लाइन पर, देखा जाएगा क्या हुआ वहां पर मैदान पर। और अंपायर का इशारा, चार रन के लिए गेंद चली गई बाउंड्री लाइन से बाहर, और चार रन मिले स्कोर में, और इस चौके के साथ स्कोर आगे बढ़ा टोटल 28। देश वहां पर जो कि जानकारी देते हुए 28 टोटल स्कोर। फुल टॉस फ्लिक किया स्क्वायर लेग बाउंड्री पर, एक रन पूरा किया दूसरे के लिए निकले दोनों बल्लेबाज, दो रन मिले स्कोर के खाते में। फुल टॉस गेंद थी लेकिन ज्यादा फायदा नहीं उठा पाए, और दो रन के साथ स्कोर टोटल हो चुका है 30 पर, 30 रन टोटल एक विकेट पर, टारगेट है 57 रनों का, 57 का टारगेट है टोटल मैच को जीतने के लिए, और स्कोर हो चुका है 30। तीसरा ओवर जारी है मैच का। सनी उर्फ भाऊ आइए प्लीज सनी। बेहतरीन शॉट ऑफ साइड पर, कवर पॉइंट पर फील्डर है मौजूद, एक रन पूरा किया दूसरे के लिए निकले ओवरथ्रो, ओवरथ्रो के साथ तीसरा रन, और एक रन बढ़ गया ओवरथ्रो के साथ, और मिले टोटल तीन रन के साथ स्कोर 33 लॉस ऑफ वन विकेट। स्कोर हो चुका है 33। लेकिन तीन ओवर समाप्त हुए, 33 लॉस ऑफ टू विकेट। बॉलिंग में परिवर्तन, सिद्ध वेरनेकर आ चुके गेंदबाजी करने के लिए, और मैदान पर न्यू बैटर श्रीकांत। स्ट्राइक पर केदार, बॉलिंग मार्ग पर सिद्ध वेरनेकर। फुल टॉस, एक सिंगल लॉन्ग ऑन पर फील्डर, और एक ही रन मिल गया स्कोर के खाते में। एक फुल टॉस गेंद थी लेकिन फायदा नहीं उठा पाए बल्लेबाज केदार, अगर बड़ा शॉट खेलते तो 6 रन बन सकते थे। श्रीकांत स्ट्राइक पर और बॉलिंग बार पर सिद्ध, राइट आर्म ओवर द विकेट, स्कोर आगे बढ़ा 34 लॉस ऑफ टू विकेट, 34 रन 2 विकेट पर।
शॉट ऑफ प्लेन गेंद ऑफ स्टंप से बाहर, वाइड बॉल का इशारा अंपायर का, वाइड बॉल के साथ एक सिंगल बढ़ गया स्कोर में, एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ा 35 35 रनों पर। शॉट ऑफ प्लेन ऑफ स्टंप पर अच्छी लाइन पर अच्छी गेंद, एक डॉट गेंद वाइड बॉल के साथ, इस बार ऑन साइड पर लॉन्ग ऑन बाउंड्री पर नामदेव बाणाव लेकर बिल्कुल बाउंड्री लाइन पर कैच को पकड़ा, सफलता मिलती हुई। राजेश मैदान पर सिद्ध विर्णेकर एक सफलता इस ओवर में अपने टीम को दिलाते हुए, और सामने नए बल्लेबाज राजेश स्ट्राइक पर केदार का साथ देते हुए। चौथा ओवर मैच का जारी है, थोड़ा सा रन रेट बढ़ चुका है सामने खिंडीर बॉयज मोरजिम क्रिकेट टीम के लिए। ऑन साइड पर फाइन लेग पर इस बार घुमा दिया, देखने का लंबी दौड़ लगा इस करलेग बाउंड्री से, लेकिन तब तक बिल्कुल बाउंड्री लाइन पर बहुत ही अच्छी फील्डिंग, बहुत अच्छी फील्डिंग, और दो रन मिल गए सिर्फ स्कोर के खाते में, दो ही रन मिले स्कोर में, और इन दो रन के साथ टोटल 37। 57 का टारगेट है, 20 रन चाहिए अभी भी मैच को जीतने के लिए। इस ओवर में कम से कम एक बड़ा शॉट लगाना ही पड़ेगा बल्लेबाज को मैच को जीतने के लिए। राजेश स्ट्राइक पर बहुत अच्छी गेंद, इस बार रन के लिए निकले, रन आउट का खतरा जी वेरनेकर की। चार ओवर समाप्त हुए, टॉस के लिए आइए प्लीज मेंशन बॉयज अंजुना और श्रीदेव बोडगेश्वर टॉस के लिए आइए। छह गेंदों का खेल और छह गेंदों में 19 रन और छह गेंदे 19 रन। देखना होगा गेंदबाजी के लिए कौन आते हैं बॉलिंग मार्ग पर। विशांत आ रहे हैं और विशांत के लिए हैट्रिक के लिए इनाम है ₹1000 का जो रखा है सर साईश केरकर जिनके ओर से, साईश केरकर जिन्होंने ₹1000 का इनाम रखा है हैट्रिक के लिए गेंदबाज विशांत के लिए। छह गेंदे 19 रन, तीन शॉट चाहिए खिंडीर बॉयज मोरजिम क्रिकेट टीम को मैच को जीतने के लिए। देखा होगा किस तरह से मुकाबला समाप्त होता है। तो कैप्टन आ चुके हैं श्रीदेव बोडगेश्वर गिरिम क्रिकेट टीम के, आइए कैप्टन मेंशन बॉयज अंजुना क्रिकेट टीम कैप्टन आप आइए, क्योंकि कैप्टन सनी आ चुके हैं सनी उर्फ बाबू। तो अंजुना क्रिकेट टीम आइए प्लीज। छह गेंदे 19 रन और विशांत बॉलिंग मार पर, सामने बल्लेबाज है राजेश और नॉन स्ट्राइकर एंड पर है केदार। तीन बड़े शॉट चाहिए मैच को जीतने के लिए। फील्डिंग में बदलाव हो रहा है मैदान पर टीम बॉयज अंजुना क्रिकेट टीम के ओर से। छोड़ा जाने दिया ऑफ स्टंप पर, यह गेंद चली गई विकेट कीपर के हाथों में, कोई रन नहीं कोई नुकसान नहीं। अब पांच गेंदे बाकी है और पांच गेंदों में 19 रन। तो हमारे कमेंटेटर शाम दिखाई दे रहे जो अंजुना क्रिकेट टीम के साथ अपने टीम के साथ
इस बार ऑन साइड पर मिड विकेट पर नामदेव बाणा लेकर, लेकिन गेंद थोड़ी आगे गिरी, एक रन पूरा होता हुआ और गेंद चली गई चार रन के लिए बाउंड्री लाइन से बाहर। तो टॉस जीत चुकी है श्री देव बोडगेश्वर गिरिम क्रिकेट टीम। टॉस जीतकर सनी सर फील्डिंग कर रही है, थैंक यू। तो बल्लेबाजी को मौका दिया है मेंशन बॉय झंझुना क्रिकेट टीम को, चार रन मिले स्कोर में। खेल बाकी है चार गेंदों का और चार गेंदों में चाहिए 15 रन। ऑन साइड पर अच्छा शॉट इस बार मिड विकेट पर, फील्डर एक सिंगल और इसी के साथ और एक विकेट चला गया। चलिए न्यू बैटर जरा जल्दी चलिए, एक रन मिला एक विकेट चला गया। अब हर गेंद पर बड़ा शॉट लगाना पड़ेगा खिंडीर बॉयज क्रिकेट टीम को मैच को जीतने के लिए। स्ट्राइक पर राजेश, नए बल्लेबाज विशाल, बॉलिंग मार्क पर विशांत। स्कोर बोर्ड पर स्कोर रुका हुआ टोटल 43। फिर से एक बार टॉप एज मिस टाइम शॉट, शॉट पैन लेग पर आसान सा मौका और एक विकेट। 14 रन चाहिए अभी भी मैच को जीतने के लिए। कुणाल न्यू बैटर मैदान पर, अब खेल बाकी है सिर्फ दो गेंदों का और मैच को जीतने के लिए चाहिए। अल्टी पल्टी लेकिन गेंद बल्ले में कोई संपर्क नहीं, एक डॉट गेंद, बाकी का काम पूरा किया विकेट कीपर ने। लास्ट बॉल टू गो, बैकफुट पर कट किया इस बार ऑफसाइड पर एक्स्ट्रा कवर पर और इसी के साथ ये मैच समाप्त होता हुआ। मैच को जीतती हुई टीम बॉयज असनोडा क्रिकेट टीम, थैंक यू खिंडीर बॉयज मोरजिम क्रिकेट टीम।